अच्छा बच्चा बताओ, हमें जब खांसी आएगी तो हम कैसे खांसेंगे? कैसे खांसेंगे? तो जरा एक बार खांस के दिखाइए सब बच्चे। अरे वाह, आप लोग तो बड़े अच्छे बच्चे और समझदार हैं। देखिए हमारी प्यारी सी छोटी सी नटखट फुलवारी आज खांसने का सही तरीका बता रही है। जरा खांस के दिखाइए। हमें हमेशा हाथ रख के खांसना है, क्योंकि खांसते समय मुंह से थूक निकलता है, और हाथ रख के खांसेंगे तो किसी दूसरे के ऊपर थूक नहीं जाएगा।